SP125 कल एक शॉर्ट वीडियो हमने पोस्ट किया था, इसका इंजन साउंड क्यों हो रहा है बोल के। तो एक भाई ने कमेंट किया था, उसका रुकोर और कैंसर स्टेपिड चेक करने के लिए बोला था। खोल के देख रहा है तो ये सब देखो, पूरा हेड टू खोल लिया है। टाइमिंग चेन भी ठीक है यार, उसका खोल लिया है। देख रहे हैं तो उसका कैमशॉप जो ये भी खा गया है, देख सकते हो यहाँ पे है। और रुकोर की बात करें तो एक साइड भी पूरा रुकोर भी डैमेज हो गया है, देख सकते हैं। इसी वजह से पूरा साउंड हो रहा है गाड़ी का। हमने भी वही स्टेपिड मिला है तो नहीं हो रहा था, इसीलिए खोल के देख लिया तो पूरा डैमेज है। इसको अभी नया डालेंगे, उसके बाद उसका साउंड सुनाएंगे आप लोग को। वीडियो पे बने रहे।